मैं ट्रेन में सफर कर रहा था। सामने बैठी आंटी ने पूछा, कहाँ के हो बेटा? मैंने कहा, मेरी शादी हो गई है आंटी, अब मैं कहीं का नहीं रहा। पति पौधों को पानी दे रहा था, तभी पत्नी आई। पत्नी बोली, मैंने तुम्हारे मोबाइल में कुछ देखा है, पौधों को पानी दे लो, फिर कुछ बात करनी है तुमसे। 2 दिन हो गए, पति पानी का पाइप छोड़ ही नहीं रहा है। बंटी बीड़ी पीते हुए दिल्ली से हरियाणा की बस में चढ़ा। हड़बड़ी में बैठते समय ताऊ की धोती जला दी। ताऊ ने कुछ नहीं कहा। थोड़ी देर में बंटी ने कहा, आप रहते कहाँ हो? ताऊ गुस्से में बोले, अब गांव भी फूकेगा के? मच्छर बोला, डार्लिंग कल मैं तुम्हारे लिए शेर का शिकार करके लाऊंगा। मच्छरी बोली, ठीक है अब सो जाओ। मच्छर बोला, डार्लिंग कल मैं हाथी को काटूंगा और उसका सारा खून तुम्हारे लिए लेकर आऊंगा। मच्छरी बोली, अच्छा अब सो जाओ। मच्छर बोला, शायद